हिंद। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे बिहार विधान परिषद सचिवालय यानी जो है आशुलिपिक कहे तो स्टेनोग्राफर का जो है आज रिजल्ट जो है पीटी यानी रिटेन परीक्षा जो हुई थी 27 अक्टूबर को उसका रिजल्ट आज जारी कर दी गई है। और जो ये रिजल्ट है इसके बाद जो है अगला चरण टाइपिंग शॉर्ट हैंड और जो है एमएस प्रोसेसिंग की जांच जो है होने वाली है और जिसमें जो है 112 अभ्यर्थी जो है सफल हुए हैं। ठीक है, इन सभी का जो है आपका यहाँ पे हिंदी इंग्लिश टाइपिंग और जो है सीपीटी के साथ जो है आपका स्टेनोग्राफर होगा टेस्ट। तो यहाँ रोल नंबर है, आप रोल नंबर से मिलान कर सकते हैं। अब रही बात कि टाइपिंग कहाँ से करें कैसे करें, तो आप जो है हम आपको जो है एक ऑनलाइन सॉफ्टवेयर जो कि बनाया गया है और बेहतर एग्ज़ाम के लिए ही यह स्पेशल है, तो आप उस बैच से जुड़ जाइए और जो है आप टाइपिंग को बेहतर कर सकते हैं। स्टेनो के लिए तो अभी तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन आप जो है टाइपिंग को बेहतर कर सकते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मिलेगा आपको। ठीक है, जिस भी तरह एग्ज़ाम होगा आपको उसी तरह का यहाँ पे आपको मिलेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। मैटर भी उस तरह का दिया जाएगा, उतना वर्ड सारे कैलकुलेशन दिखाया जाएगा। ठीक है, तो कैसे जुड़ना है चलिए हम दिखाते हैं। और रही बात कि टाइपिंग आखिर कब होगा, शॉर्ट हैंड टेस्ट और टाइपिंग कब होगा, तो इसके लिए हम आगे वीडियो लेकर आएंगे। अब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, तो डिस्क्रिप्शन और कमेंट में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग टाइपिंग का प्रोसेस जानते हैं। तो देखिए आप जो है सर्च करिएगा शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर है ना। तो शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर सर्च जैसे ही करिएगा है ना, यहाँ पे गूगल पे टाइप करिएगा तो यहाँ पे लिंक आ जाएगा। उस तरह का टाइप करके आप इसे पहला लिंक को क्लिक करिएगा। सेकेंड वाला लिंक जो है ये लॉगिन पेज है, इसी पर आपको टाइपिंग देना है। लेकिन जो है ये सारे लिंक मिल जाएगा इसी में, जो ऊपर वाला दिख रहा है इस पर क्लिक करिएगा। शांति स्टेनो टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो यहाँ पे जो है आपको यहाँ से आप पेमेंट करने के बाद यहाँ पे जो है होम बटन पे टेस्ट लॉगिन दिया है, यहाँ भी मिल जाएगा, या जहाँ पेमेंट करेंगे बैच लेंगे वहाँ भी मिल जाएगा। तो यहाँ डेमो देना है तो डेमो भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आप बैच से यहाँ जुड़ जाइएगा तो आपको जो है सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। ठीक है, टाइपिंग कैसे देना है हमें, ठीक है, और यहाँ पे क्लियर आपको मिल जाएगा। तो देखिए ये सारे लिंक डायरेक्ट हम दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जो है टेलीग्राम में भी आप वहाँ से जो है पेमेंट करके आप बैच को जुड़ सकते हैं, बैच से जुड़ सकते हैं। देखिए इसमें कोर्स जो है आपको अवेलेबल है, इसको डेस्कटॉप मोड में भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे दिख जाएगा, या ऐसे करके देखेंगे तो लास्ट में है ना। यहाँ पे देखिए विधानसभा स्टेनो का है, ये नहीं लेना है आपको, विधान परिषद का लेना है। टाइपिंग का जो है जहाँ है उसके लास्ट में है। आपको बेसिक सीखना है तो बेसिक भी इसमें बैच है, आप ले सकते हैं। देखिए ये है विधान परिषद स्टेनो ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट, यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों आपको मिलेगा 30 शब्द पर मिनट। ठीक है, तो आप यहाँ से दे दीजिए, और इसको डेस्कटॉप में करना है तो भी कर सकते हैं। जैसे ही पे नाउ पे क्लिक करिएगा यानी बाई नाउ पे, तो आप पेमेंट कर लीजिएगा। पेमेंट करिएगा तो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर सही से डालिएगा। उसके बाद जो है आपको ईमेल पे जो है मैसेज आएगा यानी जीमेल पे, जिसमें पासवर्ड मेंशन रहेगा, और जो है टेस्ट लॉगिन पे क्लिक करके आप जो है उस अपना यूजर नेम यानी ईमेल आईडी आपका यूजर नेम रहेगा और पासवर्ड आपको जीमेल पे भेजा जाएगा। दोनों से लॉगिन करके आप सक्सेसफुली जो है अपना टेस्ट ऑनलाइन दे सकते हैं घर बैठे। ठीक है, या कहीं इंस्टीट्यूट में भी जा रहे हैं तो ये सॉफ्टवेयर का यूज कर सकते हैं, जो कि गूगल क्रोम ब्राउजर के माध्यम से चलेगा। ठीक है, तो बेहतर आप टाइप कर लीजिए, मोबाइल से डेस्कटॉप लैपटॉप जैसे भी करना है आप कर सकते हैं। तो ये कोई एप्लीकेशन नहीं है, ये गूगल के माध्यम से चलेगा। तो बैच ले लीजिए फटाफट, और जो है आज का ऑफर दिया गया है। ठीक है, कितना ऑफर है तो 109 रुपये शायद है, आप देख लीजिएगा। ठीक है, तो आप बेहतर करिए। ठीक, तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में कि आखिर टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो आप बेहतर टाइपिंग को बनाइए, जो है टेलीग्राम में भी जुड़ जाइए। कोई भी डाउट रहेगा तो व्हाट्सएप कर लीजिएगा, कॉल नहीं। और जो है टेलीग्राम में भी जो है एक आपको मिल जाएगा टाइपिंग का स्पेशल टेलीग्राम, जो कि इसी ग्रुप में मिल जाएगा यानी जो है, और साथ ही जो है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पे कोई भी क्वेश्चन को पूछ भी सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। टाइपिंग बैच ले लीजिए, आगे जो भी समस्या होगा हम आगे वीडियो में लेकर आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।